अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है जी होंडा सिटी है 2011 12 13 मॉडल है। तो इसका मसला ये आ रहा है कि ये गाड़ी जब आप ड्राइव कर रहे होते हैं, मतलब आपकी स्पीड 30 की है 40 की है, तो इंजन साइन ऑन कर देती है और गाड़ी करती है मिस फायरिंग, जिसकी वजह से गाड़ी पिक लेना छोड़ देती है। एक तो ये मसला आ रहा है कि इंजन साइन इसका ऑन हो रहा है और इसकी जब इंजन साइन ऑन होता है तो गाड़ी मिस फायरिंग करती है। एक हमने ये चेक करना है, तो ये हम पहले पार्ट 1 इसका बनाएंगे, दिखाएंगे आपको वीडियो, और फिर दिखाएंगे पार्ट 2। दूसरा जो इसका मसला है वो ये है, गाड़ी के अंदर पिक नहीं है, गाड़ी पिक लेती ही नहीं है, एकदम पिक छोड़ देती है। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको अच्छी मिलती रहे। तो देखें वीडियो। ये है जी गाड़ी, और ये इस टाइम 13.2 दे रही है एवरेज, और 91,000 किलोमीटर चली हुई है। तो गाड़ी करते हैं स्टार्ट की है गाड़ी, इस टाइम स्टार्ट है, इंजन साइन इसका ऑन हो रहा है, ये आप देख रहे हैं। और हल्की सी रेस देने से हल्की सी मिस फायरिंग गाड़ी कर रही है और इंजन साइन इसका ऑन है। तो सबसे पहले कर लेते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग और चेक कर लेते हैं कोड क्या आ रहा है, फिर उस पर काम कर लेंगे। करते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग, लोकल टेक्नोस में जाएंगे और होंडा में जाएंगे। साथ साथ ये जो मैं करता हूँ स्कैनिंग स्कैनर पर, ये भी ज़रा देखा करें। वैसे तो आपको पता है स्कैन कैसे होता है, मगर जो नए बंदे हैं उनको नहीं पता स्कैन करने का। तो इंतहाई ईजी है स्कैन करना, और स्कैन करना इजी है, मगर जब कोड आता है उस पर काम करना, सेम काम करना, सेम फॉल्ट पे काम करना, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इसीलिए वीडियो बनती है आपकी रहनुमाई के लिए, तो आप गौर से देखा करें। ठीक है जी, इंजन साइन इसका आ रहा है, तो करते हैं रीड फॉल्ट कोड। तो कोड दे रहा है P0353 P0354। दो कोड आ रहे हैं, एक सिलेंडर 4 का है और एक सिलेंडर 3 का। ठीक है जी, और दो कोड आ रहे हैं सिलेंडर 3 के और एक कोड आ रहा है सिलेंडर 4 का। तो इस पे हम क्या चेक करेंगे, सबसे पहले तो हम लोग कर लेंगे इस फॉल्ट को क्लियर। ठीक है जी, कि अगर फॉल्ट क्लियर नहीं होता तो उस पर हम काम कर लेंगे, अगर फॉल्ट क्लियर होता है तब भी हम उस पर काम करेंगे, क्योंकि लाइट आ रही है और लाइट जा रही है। तो कर लेते हैं क्लियर। तो होंडा को क्लियर करने के टाइम आप गाड़ी को ऑफ करेंगे और स्विच को ऑन करेंगे। अब करेंगे ओके, ओके हो गया, फिर करेंगे ओके। तो इंजन साइन इसका ऑफ, गाड़ी होगी स्टार्ट, तो इंजन साइन इसका ऑफ हो गया। गाड़ी दोबारा स्टार्ट करने पे इंजन साइन ऑफ हो गया और दोबारा आ नहीं रहा। तो गाड़ी वाले भी यही कह रहे हैं, कभी आता है इंजन साइन और कभी नहीं आता। अभी आया हुआ था तो वो वर्कशॉप ले के आए, हमने चेक किया, स्कैन किया। अब हम इस पर काम करेंगे। काम ये करना है कि सिलेंडर 3 और सिलेंडर 4 इसकी इग्निशन कोयल, ठीक है जी, ये ठीक है ग्रिप, ये ग्रिप भी ठीक है, ये उतर गया। ये आप देख रहे हैं सिलेंडर 3 का ग्रिप ये उतर रहा है, ये फिक्स नहीं है। और ये सिलेंडर 4 वो तो बिल्कुल लूज है ना, बिल्कुल लूज है। तो पहला जो मसला क्या है वो है इसके कनेक्टर का, ये लूज है, ये आस्ता आस्ता उतर जाते होंगे या लूज होते होंगे। और एक का तो बोल्ट भी टूटा हुआ है इग्निशन कोयल का, ऐसी ही कोयल बाहर आ गई है, देखा आपने। तो सिलेंडर 3 और सिलेंडर 4 का कोड आया है, इस पर हम काम करेंगे। आप इग्निशन कोयल चेक करेंगे सिलेंडर 3 सिलेंडर 4 की, उनके ग्रिप चेक करेंगे, स्पार्क प्लग चेक करेंगे और उसकी वायरिंग चेक करेंगे। और ये बोल्ट टूटा हुआ है, इसका तो कोई हल नहीं है, इसको तो निकालना पड़ेगा, हम इसका सेटिंग कर लेंगे। तो ये 1 2 3 4 चारों कोयलें बाहर निकाल ली हैं, और मिशन कोयल बिल्कुल ठीक है इसकी, ये कहीं से डैमेज नहीं है, कहीं से क्रैक नहीं है, ये बिल्कुल ठीक है। और स्पार्क प्लग खोले हैं, लाल सुर्ख है, ठीक है जी, और बिल्कुल शॉर्ट नहीं है, इनके अंदर फॉल्ट नहीं है। देखें आप, क्योंकि 13 पॉइंट कुछ की गाड़ी दे रही है, और अभी ठीक है लोकल में। और जो इसकी क्या कहते हैं स्पार्क प्लग जो है बिल्कुल लाल सुर्ख है, उनकी कंडीशन बिल्कुल ठीक है। ये दो ग्रिप हमने ले लिए हैं, देखा, फिक्स किए हैं, तो बाहर निकलते नहीं हैं। ये भी लगाया है, ये भी खींच रहे हैं, ये बाहर निकल नहीं रहा है। मुझे जो लग रहा है वो लग रहा है ये है कि सिर्फ और सिर्फ इसके
जो कनेक्टर हैं वो ठीक नहीं है। ये मैंने इसको फिक्स किया है 3 नंबर कोयल को, तो ये सही फिक्स हो गया। तो ये जो है ये सिलेंडर 4 जो है ये फिक्स ही होना चाहिए। देख रहे हैं ये बिल्कुल लूज़ है, ये सही नहीं है। असल जो मसला इसका आ रहा है मिस फायरिंग का और इसका इंजन सैन का, वो सिलेंडर 4 का आ रहा है। तो सिलेंडर 4 का जो है ग्रिप चेंज कर रहे हैं इंजन कोयल का, स्पार्क प्लग साफ़ कर दिए हैं, बिल्कुल ये बंद हो गए हैं, इनको वापस फिट कर देते हैं। यहाँ पे जो गाड़ी का फॉल्ट है वो है सिर्फ और सिर्फ इग्निशन कोयल के ग्रिप का, सिलेंडर 4 का। ये हम लोगों ने पिन्ने खोल ली हैं, बाहर निकाल लिया है, सिर्फ और सिर्फ हमने इसका आगे वाला जो कनेक्टर है वो चेंज करना है। तारों को काटने की ज़रूरत नहीं है, आपने इजीली लाग निकाल के पिन्ने बाहर निकाल लेनी है और दूसरे कनेक्टर में फिट कर देनी है। क्योंकि जो इसका कनेक्टर का लॉक है वो ख़राब है, वायर ठीक है। एक वायर सिग्नल की होती है, एक ग्राउंड की, और एक होती है 12 वोल्ट। एक की मोटर सिग्नल की, एक ग्राउंड की, और एक होती है इसके अंदर 12 वोल्ट करंट। तो ये 3 वायर होती हैं। तो ये कनेक्टर लग गया, इसके ऊपर ये जो लाग लगा हुआ है ये भी बिठा लेंगे, फिक्स कर लेंगे ताकि पिन जो है बाहर ना आए। ये इसका ख़राब था, जिसकी वजह से लूज़ होने की वजह से इंजन सैन भी आया था और गाड़ी कभी कभी मिसफायरिंग कर रही थी। सारा जो फॉल्ट था इंजन सैन आने का और गाड़ी मिसफायरिंग करने का वो उसके कनेक्टर का था, वो लग गया। अब इसकी सब कोयल लगा लेते हैं, उनको फिटिंग कर लेते हैं मुकम्मल, ताकि और जब आप इंजन कोयल लगाएं तो उसको आप ग्रिप दबाएं तो फिक्स करने से पहले चेक कर लें कि उतरता तो नहीं है वो वापस करना है, ताकि वो लूज़ होकर उतर ना जाए। क्योंकि एक सिलेंडर काम नहीं करेगा, गाड़ी मिस फायरिंग करेगी, गाड़ी पिक नहीं लेगी, तो बड़ा मसला आता है गाड़ी में। तो माशाल्लाह सारे जितने भी हैं कनेक्टर लगे हैं। अब जो इंजन 4 है उसका लगाया कनेक्टर, उसको फिक्स किया है, वो फिक्स कर दिया माशाल्लाह। गाड़ी पूरी जोड़ दी है माशाल्लाह, फिटिंग कर दी है। अब गाड़ी को हम करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं। माशाल्लाह मिस फायरिंग का काम मुकम्मल हो गया। अब हम काम करेंगे पिक के ऊपर कि गाड़ी पिक क्यों नहीं ले रही। उस पर अलग से मैं बनाऊंगा वीडियो आपके लिए प्रॉपर, क्योंकि अगर एक ही दफ़ा दोनों वीडियो बनाता तो बहुत लंबी हो जाती। गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है, आरपीएम माशाल्लाह स्टेबल है, इसका काम माशाल्लाह मुकम्मल हो गया। वीडियो अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कैम करें, दूसरी विक करें। अल्लाह हाफिज़।